अस्सलाम वालेकुम गाइस, ये देखो हम टायर खोल रहे हैं। बहुत बड़ी का टायर, गाड़ी का टायर है। देखो कैसे खोल रहे हैं, ये देखो गाइस कैसे खोल रहे हैं। कितना मुश्किल काम होता है। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो, आपके लिए वीडियो बनाते हैं। चेक करो कैसे खोल रहे हैं। ये हमारा टायर खुल रहा है, चेक करो। इसका पंचर कितने लगाते हैं ये भी आपको चेक कराएंगे। ये निशान है, ये किल किधर लगा हुआ है, यहाँ पे एक मिनट एक मिनट गाइस दिखा दो। ये है, ये लगा, ये किल लगा हुआ है और ये अंदर से भी लगा हुआ। अंदर से भी है। ये इस जगह पे चेक कर लिया, ये निशान लग गया है। अभी किल निकालने हैं।